आ रहा है? क्या फील हो रही है? एलिवेटेड फील हो रही है? सेंट्रलाइज्ड है? यस सर। सिम्फॉइड सुन लें। सिम्फॉइड प्रोसेस को पल्पेट करने के बाद आपने अपना टच जो है, आपने अपना कांटेक्ट जो है हैंड्स का, वो स्लाइड नहीं रखना, अच्छा कांटेक्ट रखना है, फर्म कांटेक्ट रखना है। किसके साथ? रिब केज के साथ। अगर आप रिब केज के साथ अच्छा कांटेक्ट रखेंगे तो आपको अच्छी फीलिंग आएगी। अगर आपका कांटेक्ट फर्म नहीं होगा तो आपको कभी भी अच्छी फीलिंग नहीं आएगी। इसलिए बच्चों की तरह नहीं, बड़ों की तरह, बीइंग अ प्रोफेशनल यू जस्ट हैव टू ग्रिप दैट चेस्ट विद योर फर्म हैंड्स। ठीक है? और जब आप लोग पल्पेट कर लें तो अब आप लोगों ने पेशेंट को कहना है कि आप डीप ब्रीदिंग करने की कोशिश करें। ठीक है? वो जितना डीप ब्रीथ कर सके, आपको क्या फील आएगी कि आपके फिंगर्स जो हैं या आपका जो हैंड है वो क्या हो रहा है? अवे मूव कर रहा है। When it is moving away, silence. When it is moving away, you have to compare both sides. क्या मेरे राइट साइड की जो फिंगर्स है वो उतना ही अच्छा मूव कर रही है जितना मेरे लेफ्ट साइड की फिंगर्स मूव कर रही है? समझ आ गई? इसलिए आपका कांटेक्ट बहुत अच्छा होना चाहिए। आपको एंटीरियर चेस्ट के ऊपर लोअर लोब्स का पता चल जाएगा कि लोअर लोब्स में एयर एंट्री प्रॉपर है या नहीं है। समझ आ गई? आप ये एनालाइज सिंपली पल्पेशन के से आप ये एनालाइज कर सकते हैं कि हाँ जी, ये जितनी एयर इनहेल्ड कर रहा है हाफ किसमें जा रही है? राइट लंग में जा रही है और हाफ ही लेफ्ट लंग में जा रही है। आपको कहीं पर भी ये फील हो कि आपकी एक साइड की मूवमेंट रिस्ट्रिक्टेड है या आपकी मूवमेंट उतनी अच्छी नहीं हो रही, इट मींस कि वहां पर एयर एंट्री प्रॉपर नहीं हो रही। समझ आ गई बात? फिर इसी तरीके से आपने जब अपर चेस्ट को करना तो आपने सिंपली एक हाथ से, मैं अभी सिर्फ आप लोगों को डिमॉन्स्ट्रेट करके दिखा रहा हूं, आप लोगों ने सिंपली दोनों हाथ जस्ट लाइक दिस, जस्ट अबव द निप्पल आपने क्या करना है? दोनों हाथों को क्या कर देना है? प्लेस कर। अब यहाँ पर भी आपका कांटेक्ट क्या होना चाहिए? फर्म होना चाहिए। यहाँ पर आप पेशेंट को कह सकते हैं लंबा सांस लें। अब आपने क्या किया? दोबारा से लंबा सांस पेशेंट को दिलवा के क्या चेक किया? दोनों साइड्स की मूवमेंट को कंपेयर किए कि क्या वाकई एयर एंट्री अपर लोब्स के अंदर नॉर्मल है या नहीं है। अंडरस्टूड? यहाँ तक बात की समझ आ गई? यस सर। आपने इंटीरियर चेस्ट को क्या कर लिए? पल्पेट कर लिया। नाउ यू आर मूविंग टुवर्ड्स द पोस्टीरियर। अब पेशेंट को क्या करें? सिटिंग पोजीशन पर ले। किसके ऊपर ले? सिटिंग पोजीशन। पेशेंट बेड के ऊपर लेटा हुआ है, आप उसको कहें काइंडली जरा उठकर बैठ जाए। पेशेंट सिटिंग पोजीशन में आ गया। अब आपने सिटिंग पोजीशन के अंदर भी सिंपली जस्ट लाइक दिस, ठीक है? लेकिन यहाँ पर हाथ कहाँ पर रखने हैं? मिड स्कैपुलर रीजन। स्कैपुलास के ऊपर हाथ नहीं रखना। किसके ऊपर रखना है? स्कैपुलर रीजन। और यहाँ पर पेशेंट को कहना है लंबा सांस ले। ठीक है? आपको दोनों लंग्स की, ये देखें, मेरे हाथ को देखें, मेरे हैंड्स की मूवमेंट को देखें। क्या मेरे हैंड्स मूव कर रहे हैं? एक हाथ, दोनों हाथ मुझे नहीं देखा, हाथ को देखो। हाथ उठा हुआ नजर आता है? इट मींस कि एयर एंट्री आ रही। ठीक है? अब बेटा इतनी एयर एंट्री नहीं आती कि हाथ समझ आ गई बात? रखा था आपने, यहाँ पर भी क्या करना है? जस्ट लाइक दिस। और आपकी पोजीशन क्या होनी चाहिए? इंफीरियर एंगल ऑफ स्कैपुला आपके पास, ये जस्ट लाइक दिस। ठीक है? आपने ये जो अपनी फर्स्ट वेब स्पेस है, ये आपका इंफीरियर एंगल ऑफ स्कैपुला कहाँ पर आना चाहिए? यहाँ पर आना चाहिए। ठीक है? आपने यहाँ पर जस्ट लाइक दिस, आपने यहाँ पर हैंड प्लेस करना है। मतलब आपने फिर पेशेंट को क्या कहना है कि वो क्या करे? डीप ब्रेथ करने की कोशिश करे। आपको दोबारा से फर्म कांटेक्ट रखना है। आपको पता चल जाएगा कि क्या एयर एंट्री नॉर्मल है या नहीं है। अंडरस्टैंड? ठीक है? तो रिलेटिव्स
क्या रख लेंगे, सरफेस मार्किंग रख लेंगे, तो आपको ये पता चल जाएगा कि क्या वाकई इसकी ट्रैकिया सेंटर में मौजूद है या नहीं। यहाँ पर आपने चेस्ट के ऊपर रखना है, पाल्पेट करना है, और आपने देखना है कि विद ईच ब्रेथ क्या आपको अंडरलाइन कोई वाइब्रेशंस फील हो रही है या नहीं हो रही, कोई चीज हिलती हुई महसूस हो रही है या नहीं हो रही। आपको अगर चीज हिलते हुए महसूस हो तो इट मींस कि दैट इज देयर इज समथिंग जो कि इसकी रेस्पिरेटरी सिस्टम को डिजीज में लेकर जा रहा है, या देयर इज समथिंग एबनॉर्मल। समझ आ गई बात? ठीक है, तो आपने सिंपली जस्ट लाइक दिस यहाँ पर हाथ रख सकते हैं, ठीक है, जस्ट बिलो द निपल हाथ रख के देख सकते हैं, फिर सेम इसी तरीके से यहाँ पर हाथ रख सकते हैं और जस्ट बिलो द निपल। हमेशा याद रखिएगा, अगर आप पहले अपर लोब को चेक कर रहे हैं तो आपने ऑपोजिट साइड पर भी पहले अपर लोब को ही एनालाइज करना है। आप इन दोनों को कंपेयर करें, ठीक है। अगर आपको यहाँ पर वाइब्रेशंस मिल रही है तो आपने यहाँ पर देखना कि क्या यहाँ पर आपको वाइब्रेशंस मिल रही है या नहीं मिल रही। फिर इसी तरीके से आपने यहाँ पर चेक करना है आपको बिलो द निपल वाइब्रेशन मिल रही है या नहीं मिल रही है, और इसी तरीके से बिलो द निपल आपको यहाँ पर वाइब्रेशन मिल रही है या नहीं मिल रही। समझ आ गई बात? यहाँ तक बात भी समझ आती है। फिर इसी तरीके से जब आप पोस्टीरियर के ऊपर आते हो, किसके ऊपर आते हो? पोस्टीरियर एस्पेक्ट के ऊपर। तो पोस्टीरियर एस्पेक्ट में आपके पास मिड स्कैपुलर रीजन है। क्या है? मिड स्कैपुलर रीजन। अब आपने सिंपली पेशेंट को क्या कहना है कि जी आपने अपने दोनों बाजों को क्या करना है, आगे की तरफ ले जाए, जस्ट लाइक दिस, ठीक है। किसमें ले जाएं? एडक्शन में ले जाएं या फॉरवर्डली ले जाएं, ठीक है। अब फॉरवर्ड ले जाने से क्या होगा कि मेरा जो मिड स्कैपुलर रीजन है वो क्या हो गया? ब्रॉडर हो गया, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इजीली प्लेस कर सकता हूँ। मैं सिंपली क्या करूंगा, यहाँ पर अपने हाइपोथेनार एमिनेंस को प्लेस करूंगा और अब मैं कहूंगा कि अब आप सांस लें, और यहाँ पर मेरे पास 3 लोकेशंस है जहाँ पर मैं टेक्टाइल फॉर्माइटिस को चेक कर सकता हूँ। One is the superior border of the scapula, the second one is the inferior border, और the third one is in between those two borders. तो मैंने अगर अपर बॉर्डर के ऊपर रख के हाथ चेक किया है तो फिर मैं लोअर बॉर्डर के ऊपर चेक कर लेता हूँ, फिर मेरे पास क्या आ जाएगा? तीसरा लेवल आ जाएगा, दैट इज द in between those two borders, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर अगर चेक किया है तो सेम इसी तरीके से मैंने यहाँ पर भी चेक कर, ठीक है, कंपेयर कर। फिर अगर मैंने लोअर बॉर्डर को चेक किया तो फिर मैंने इसी तरीके से ऑपोजिट साइड के भी लोअर बॉर्डर को चेक कर, और फिर जब मैंने इन बिटवीन द टू बॉर्डर्स चेक किए तो फिर मैंने यहाँ पर भी इन बिटवीन द टू बॉर्डर्स क्या करना है? चेक करना है। और फिर जस्ट बिलो द इंफीरियर एंगल ऑफ द स्कैपुला मैंने क्या करना है? पल्पेट कर। समझ आ गई बात? तो आपके पास पोस्टीरियरली कितनी लोकेशंस है? 8 लोकेशन है जहां पर आप क्या कर सकते हो? 8 हाँ। अपर सुपीरियर एंगल ऑफ द स्कैपुला, इंफीरियर एंगल इन बिटवीन द टू एंगल्स, और फिर नीचे जस्ट बिलो द इंफीरियर एंगल, ठीक है। तो टोटल राइट साइड के ऊपर 4 आ गए और लेफ्ट साइड के ऊपर भी 4 आ गए, ठीक है। तो टोटल आपके पास 8 पोजीशंस है, मतलब टोटल आपके पास क्या है? 8 पोजीशन है जहां पर आप क्या चेक कर सकते हो? टेक्टाइल फॉर्माइटिस को चेक कर सकते हो। यहाँ तक बात की समझ आ गई? तो पैल्पेशन में आपने सबसे पहले क्या चेक किया? चेस्ट वॉल मूवमेंट। सेकंड क्या चेक किया? सिमेट्री ऑफ द चेस्ट। तीसरी क्या चीज चेक की है? सॉरी आपने पोजीशन ऑफ द स्पाइन। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज क्या चेक की? एपेक्स ब्रीथ। और फोर्थ आपके पास क्या है? टेक्टाइल फॉर्माइटिस। नाउ यू आर मूविंग टुवर्ड्स द नेक्स्ट थिंग, दैट इज पल्सेशंस। पल्सेस को आप क्या कर सकते हो? पल्पेट करके चेक कर सकते हो कि क्या पल्सेस। ठीक है, अब आप लोगों ने चेक किया फिर यू आर गोइंग टू पर्कस, ठीक है, यू आर गोइंग टू पर्कस ऑन चेस्ट, ठीक है। तो चेस्ट को पर्कस हम कहाँ पर चेस्ट को पर्कस कर सकते हैं? इंटरकॉस्टल स्पेसेस में, जहाँ पर आपकी कोई अंडरलाइंग बोन मौजूद नहीं है, ठीक है, ऐसे ही है। yes. तो आपने क्या करना है? आपने सिंपली जस्ट लाइक दिस, ठीक है, यहाँ पर क्लेविकल को पल्पेट कर लिया। सबको क्लेविकल बोन का पता होगा, आप इजीली पल्पेट कर सकते हैं। अब क्लेविकल के नीचे बिल्कुल क्या कर लें? अपने हैंड की इंडेक्स फिंगर को क्या कर लें? प्लेस कर लें, ठीक है। फिर लाइट ऑलमोस्ट 2 सेंटीमीटर या 2.5 सेंटीमीटर के डिस्टेंस के ऊपर आप प्लेस करना शुरू करें। आपने प्लेस कर ली? प्लेस कर ली? यस। अच्छा, अब प्लेस करने के बाद इसको काउंटर चेक करना है, तो इनके सेंटर के अंदर पल्पेट करके देखेंगे क्या ये वाकई ही रिब है। इट मीन्स अगर ये वाकई रिब है तो इट मीन्स कि आपकी जो प्लेसमेंट है वो टोटली क्या है? करेक्ट है,
ठीक है, अगर आपको वाकई नीचे क्या मिलती है, रिब मिलती है, ठीक है, आपको ईच पल्पेशन के साथ अगर रिब मिल रही है तो इट मीन्स कि वो क्या है, आपके पास नॉर्मल पोजीशन है आपका हैंड। और हमेशा कौन सा हाथ यूज करना है, नॉन डोमिनेंट साइड। कौन सी यूज करनी है, नॉन डोमिनेंट साइड। और रखना क्या है, अच्छा, बहुत अच्छा फर्म कांटेक्ट, बहुत ही अच्छा। पूरे हाथ को जोर लगाने की जरूरत नहीं है, आपने सिंपली फिंगर्स को बहुत अच्छे तरीके से क्या करना है, अप्रोक्सीमेट करके रखना है। अब नजर आ रहा होगा आप सबको, मेरे फिंगर्स बहुत अच्छी फर्मली क्या है, फिक्स्ड एंड चेस्ट के साथ इंटरकॉस्टल स्पेसेस में, ठीक है। यहाँ तक बात भी समझ आ गई है, ठीक है। मेरी क्या है, फिंगर्स बहुत अच्छी क्या है, प्लेस्ड है। डोमिनेंट हैंड एंड यू आर गोइंग टू यूज द इंडेक्स फिंगर। अब जितना साइलेंट रहेंगे आपको उतनी अच्छा आवाज है, जितना साइलेंट रहेंगे। बिल्कुल चुप होकर कोशिश करें सुनने की। साइलेंस। परकस किसको करना है, with the help of your middle finger you are going to percuss the DIPs। आपने किनको करना है, DIPs। आपका जितना अच्छा, बाद में कर लीजिएगा, पहले सुन लें, समझ। Keep quiet, keep quiet। ज्यादा इसका दिमाग थोड़ा खाली है, हाइपर रेजोनेट हो। इसमें कोई अनयूज नहीं है, कंप्लीटली यूजेबल। ओके, सो द थिंग इज, आप कहीं और करने की कोशिश करेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली आपकी जो साउंड होगी, खास तौर पर बोन्स या अंडरलाइंग आपके पास फ्लोइड है या अंडरलाइंग कार्सिनोमा, आपकी रेजोनेंट क्या होना शुरू हो जाएगी, डाउन होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो जस्ट यू इन परकशन यू जस्ट हैव टू परफॉर्म दिस ऑन द चेस्ट कैविटी। देखें, आपको पहली दफा कभी कोई चीज नहीं आएगी, और पहली दफा में हम क्या करते हैं, हमारा सबसे बड़ा अलमिया क्या है, जहाँ हमने सीख लिया लेट से, और हमने फौरन से जाके क्या करना है, पेशेंट्स के ऊपर अप्लाई करना शुरू कर देना है। भाई पेशेंट्स के ऊपर आप डायरेक्टली नहीं अप्लाई करें, आप सबसे पहले नॉर्मल फिजियोलॉजी को चेक करें कि नॉर्मल फिजियोलॉजी क्या है। तो आप लोग जितने भी लोग हैं, आप लोग आपस की अप्रोक्सीमेशन बहुत अच्छी होनी चाहिए स्किन के साथ। आपकी अगर ये अप्रोक्सीमेशन अच्छी नहीं है तो आपको कभी भी परकशन की साउंड नहीं अच्छी आएगी। समझ आ गई बात, यहाँ तक बात की समझ आ गई। नाउ मूविंग टुवर्ड्स ऑस्कल्टेशन। ऑस्कल्टेशन में आपके पास क्या है, एंटीरियर चेस्ट है और आपके पास क्या है, पोस्टीरियर चेस्ट है। एंटीरियर चेस्ट में आपके पास सबसे पहले क्या है, आपके पास स्टर्नम है। स्टर्नम में आपने क्या करना है, आप राइट साइड से अप्रोच कर लें, आप लेफ्ट साइड से अप्रोच कर लें। जस्ट बिलो द क्लेविकल आपने क्या करना है, स्टेथोस्कोप का बेल होता है, आपने दोनों ईयर पीसेस अपने ईयर में अटैच कर लिया और उसके बाद आपने बेल पकड़ लिया है। किसी के पास ऐसे
मुझसे करने की कोशिश भी ना करेंगे। समझ आ गई? जस्ट लाइक दिस, ठीक है। नाउ पोजीशन देखिएगा, पोजीशन क्या देखिएगा। इफ आई एम स्टार्टिंग जस्ट बिलो द क्लैविकल, अगर मैंने लेफ्ट साइड से अप्रोच किया तो जस्ट लाइक दिस 1, आपने जंप करके क्या कर लेना, ऑपोजिट साइड, ठीक है। यहाँ पर मुझे कौन से साउंड आएंगे? अच्छा, आपके पास सबसे पहले यहाँ पर ये आपके किसके करीब है? ट्रैकिया के करीब है। आप जितना सेंटर में करीब रहेंगे आपके पास जितनी भी साउंड आएंगी वो ब्रोंकियल होंगी। आप जैसे जैसे ट्रैकिया से दूर जाते जाएंगे आपके पास ब्रोंको वेसिकुलर, और आप जैसे ही पेरिफेरी पर चले जाएंगे आपके पास वेसिकुलर साउंड आएंगे। तीनों क्या है? नॉर्मल। तीनों क्या है? नॉर्मल है, ठीक है। जस्ट लाइक दिस 1 2 3 4 5 6 7 8। अंडरस्टूड? आपके पास 8 पॉइंट्स है क्या ऑस्कल्टेट करने के लिए एंटीरियर चेस्ट के ऊपर। कहीं कहीं बुक्स में आपको 8 मिलेंगे, किसी बुक्स में आपको 10 भी मिल सकता है। बट ऑल व्हाट मैटर्स कि आप कितना अच्छा सुन सकते हैं। क्या आप जैसे ही सुनेंगे आपको क्या आएगा? इंस्पायरेशन के अंदर सेम ऐसी साउंड आएगी कि जैसे कहीं दूर क्या चल रही है? आंधी, हवा तेज चल रही है, जिसकी आवाज क्या आ रही है आपको, ठीक है। और सेम विद एक्सपायरेशन एज वेल। एक्सपायरेशन का फेज बहुत छोटा सा होगा। इंस्पायरेशन में बहुत अच्छी आवाज आपको आएगी, एक्सपायरेशन में आपको उतनी अच्छी आवाज नहीं आएगी, लेकिन इंस्पायरेशन में आपको बहुत अच्छी क्लियर आवाज आएगी। समझ आ गई बात? यहाँ तक बात की समझ आ गई? सो आपके पास एंटीरियर चेस्ट पे कितने पॉइंट्स आ गए? 8 पॉइंट्स आ गए। आप 8 पॉइंट्स को क्या कर सकते हैं? ऑस्कल्टेट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? ऑस्कल्टेट कर सकते हैं। आपका कॉन्टेक्ट एरिया किसका? इस बल का बहुत अच्छा होना चाहिए। किसके साथ? स्किन के साथ, ठीक है। बॉडी के साथ आपका अच्छा कॉन्टेक्ट होगा तो बहुत अच्छी आपको साउंड आएगी। अगर लेट्स से आप लोग अभी नोवाइस प्रैक्टिशनर्स हैं, आप सिंपली क्या कर सकते हैं? अपने किसी दोस्त को या अपने कोलीग को कह सकते हैं जिसके ऊपर आप ऑस्कल्टेट करेंगे, जनाब आप क्या करें, डीप ब्रीथ कर लें। आप डीप ब्रीथिंग करवाएंगे, आपको बहुत अच्छी साउंड मिलेगी, ठीक है। और याद रखिएगा सबसे पहले एक खामोश एटमॉस्फेयर के अंदर इसको सुनने की कोशिश करनी है। ये ना हो आप एयर कूलर के करीब बैठे हैं, ठीक है, और आप सुन रहे हैं कि जी मैं ऑस्कल्टेट कर सकता हूँ। नो, यू आरंट गोइंग टू ऑस्कल्टेट दैट पर्टिकुलर साउंड। आपने ऑस्कल्टेट तभी आप कर सकते हैं जब आप क्या है, किसी क्वाइट एनवायरनमेंट के अंदर मौजूद है। समझ आ गई बात? Just below the clavicle 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। मेरा बेटा पॉइंट ऑफ कांटेक्ट ऐसे ही रखना है। अगर यहाँ से शुरू करें, इधर से उधर जाना है जंप करके। You have the starting। आप सबको पता है चेस्ट कितनी साइज की है, यहाँ से लेके यहाँ तक जिफॉइड प्रोसेस तक कितनी है। आपने 6 पॉइंट इसके अंदर कवर करने, बात खत्म। 7वां 8वां थोड़ा सा साइड के ऊपर करके करने। कोई बड़ी साइंस, कोई बड़ी लॉजिक नहीं है कि जी नहीं इसी पॉइंट के ऊपर होना चाहिए। नो, आपने साइड ऑफ द स्टेमिनल को चूज कर लेना। आप मूव करते जाएं और ऑस्कल्टेट करते जाएं। फिर इसी तरीके से जब आप बैक के ऊपर आते हैं, पोस्टीरियर एस्पेक्ट के ऊपर आते हैं, पोस्टीरियर एस्पेक्ट में आपने सबसे पहले क्या करना है? आप सबको पता है सुपीरियर एंगल का, आप सबको पता है इंफीरियर एंगल का, सबको नजर भी आ रहा है यहाँ पर, ऐसे ही है, ठीक है। आपने सबसे पहले सुपीरियर एंगल के साथ स्टार्ट करना है। 1 2 3 4 5 6, just below the inferior angle 7 8 9 एंड 10। समझ आ गई बात? ये देखें, ये
सही है, जस्ट लाइक 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 इंटीरियर भी ऐसे किया अंडरस्टूड। आपकी ऑक्यूपेशन कंप्लीट हो